अरे यार रमजान भाई, तुम्हारी खांसी खत्म हुई क्या नहीं हुई? नहीं हुई है यार अभी भाई। अबे तू उधर कैसे पहुंच गया? बैगन माँ खराब हो जाएगा, मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। कान में कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। अरे यार तेरी खांसी ने तो परेशान कर दी, मैं परेशान हो गया हूँ। मैं जा रहा हूँ तेरे को यहीं छोड़ के। जल्दी वहाँ से हटो। अबे साले।